एक दिन पार्क में एक कुत्ता था जिसका नाम टॉमी था। उसे अपनी दोस्त लिली बहुत पसंद थी। लिली हर दिन फूलों के पास बैठती थी और गाने सुनना पसंद करती थी। टॉमी ने सोचा, क्यों ना मैं गिटार बजाना सीख लूं। उसने पुराने मास्टर बिल्ली से गिटार सीख लिया। अगले दिन जब लिली आई, टॉमी ने गिटार बजाकर एक प्यारा सा गाना गाया। वूफ वूफ, यू आर माई स्टार। लिली मुस्कुराई, उसकी पूंछ खुशी से हिलने लगी। उसने कहा, टॉमी, तुम तो असली रॉकस्टार हो। और दोनों झूमते हुए नाचने लगे।